हेलो गाइस, आप लोग कैसे हैं। मैं डॉक्टर पूजा कुशवाहा आज आपको टू स्काईलार्क पोएम पढ़ाऊंगी जिसे कंपोज किया है पीबी शैली ने। दिस इज़ वेरी ब्यूटीफुल पोएम। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं ये बताऊंगी कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर करिए। चलिए पढ़ते हैं। टू स्काईलार्क बाय पीबी शैली। दिस इज़ वेरी ब्यूटीफुल पोएम and also interesting poem. This poem is included in UPHESC Higher Education Assistant Professor in English. चलिए स्टार्ट करते हैं। इस पोएम में पीबी शैली ने स्काईलार्क, एक पक्षी है, बर्ड है, उसके बारे में बताया है। पूरी कंप्लीट पोएम स्काईलार्क के ही इर्द गिर्द घूमती रहती है। इर्द गिर्द घूमना मतलब इसमें कोई और दूसरा एस्पेक्ट नहीं लिया गया है, स्काईलार्क के बारे में ही बताया गया है। चलिए स्टार्ट करते हैं। हेल टू दी ब्लिथी स्प्रिट। हेल टू दी मीन्स यू, यानी स्काईलार्क पक्षी तुम्हारा स्वागत है। तुम कैसे हो? ब्लिथी स्प्रिट, तुम जिंदा दिल हंसमुख स्प्रिट हो, आत्मा हो, यानी कि स्काईलार्क तुम हंसमुख हो, हमेशा जिंदा दिली रूप से रहते हो। बट दाउ नेवर वर्ड, तुम तो कभी जो है पक्षी थी ही नहीं, चिड़िया तो थी ही नहीं। दैट फ्रॉम हेवन और नियर इट, ना तो तुम स्वर्ग से आई हो ऐसा, दैट फ्रॉम हेवन, ऐसा लगता है कि तुम स्वर्ग से आई हो, और नियर इट या स्वर्ग के आसपास से आई हो। पोरेस्ट दाई फुल हर्ट, तुम्हारा जो गीत है पोरेस्ट बहुत पवित्र है, और तुम दाई मीन्स योर, फुल हार्ट तुम जो कि अपने दिल से गाती हो। वो गाना कैसा है? प्योर है, पवित्र है। इन प्रोफॉज स्ट्रेन ऑफ अनप्रीमिडेटेड आर्ट, प्रोफॉज मीन्स प्रचुर, स्ट्रेन मीन्स तनाव, अनप्रीमिडेटेड मतलब बिना सोचे हुए, नो प्रिपरेशन, आर्ट मतलब सॉन्ग। तो तुम क्या करती हो? इन प्रोफ्यूज, प्रचुर मात्रा में, स्ट्रेन बिना थके, ऑफ अनप्रीमिडेटेड बिना प्रिपरेशन किए अपने सॉन्ग को गाती हो। तुम्हें अपने सॉन्ग को गाने के लिए पहले प्रिपरेशन नहीं करनी पड़ती, कुछ भी नहीं सोचना पड़ता है। हायर स्टिल एंड हायर, तुम ऊंचे उड़ती जाती हो, ऊंचे उड़ती जाती हो। फ्रॉम द अर्थ दाउ स्प्रिंगेस्ट लाइक अ क्लाउड ऑफ फायर, और तुम पृथ्वी से कहाँ? आसमान की ओर, स्प्रिंगेस्ट मतलब बसंत ऋतु की तरह आसमान की ओर, जैसे लाइक अ क्लाउड ऑफ फायर, जैसे एक बादल, आग का फायर मतलब जिसमें बिजली होती है, पानी वाला बादल, वो क्या होता है? ऊपर उड़ता जाता है। कहाँ पे? द ब्लू डीप दाउ विंगेस्ट, ब्लू डीप मतलब नीले आसमान में, जैसे आग का भरा हुआ बादल या बिजली का भरा हुआ बादल ऊपर उड़ता जाता है। दाउ विंगेस्ट, तुम भी पंखों से आसमान में ऊंचे उड़ती चली जाती हो। एंड सिंगिंग स्टिल डस्ट सोअर, और उड़ते हुए तुम गाती रहती हो। एंड सोरिंग एवर सिंगेस्ट, और ऊंची उड़ती जाती हो और गाती रहती हो तुम। इन द गोल्डन लाइटनिंग ऑफ द संकन सन, और तुम संकन मतलब डूबे हुए सूरज की जो सुनहरी किरणें हैं उनके साथ तुम उड़ती हो। ओवर विच क्लाउड्स आर ब्राइटनिंग, जहाँ बादल चमकते हैं सूरज की रोशनी से। एंड दाउ डस्ट फ्लोट, और तुम उस रोशनी में तैरती हो। एंड रन, और उड़ती हो, दौड़ती हो स्काई में, लाइक एन अनबॉडीड जॉय हुज रेस इज जस्ट बिगन, और कैसे कैसे तुम मतलब उस आसमान में उड़ती हो अनबॉडीड जॉय, ऐसा लगता है कि तुम्हारी बॉडी ही नहीं है, तुम आत्मा हो, क्योंकि तुम जो आत्मा कभी थकती नहीं है, तो तुम भी कभी थकती नहीं हो। हुज रेस इज जस्ट बिगन, ऐसा लगता है तुम्हारी रेस अभी अभी स्टार्ट हुई है। द पेल पर्पल इवन मेल्ट्स अराउंड दाई फ्लाइट, और अब क्या हो रहा है? मतलब शाम हो रही है, इवन मतलब इवनिंग, पर्पल मीन्स पेल मीन्स कमज़ोर, पीला पड़ना, यानी जो कमज़ोर पर्पल कलर की शाम है, वो जो पर्पल कलर की शाम है वो कमज़ोर पड़ रही है, यानी कि धीरे धीरे रात हो रही है। और वो क्या हो रही है? इवनिंग मेल्ट्स अराउंड दाई फ्लाइट, वो पिघलती जा रही है शाम तुम्हारी उड़ान के साथ में। दाई फ्लाइट स्काईलार्क तुम्हारी उड़ान के साथ वो पिघलती जा रही है। लाइक ए स्टार ऑफ हेवन,
और तुम कैसी हो स्काईलार्क, तुम आकाश में जैसे तारे चमकता है वैसे ही तुम चमकती हो, यानी कि लाइक अ स्टार ऑफ हेवन इन द ब्रॉड डे लाइट। जैसे कि दिन के उजाले में, विस्तृत दिन के उजाले में आकाश में जैसे तारा चमकता है वैसे ही तुम अपने सॉन्ग को चमकाती हो और खुद चमकती हो। दाउ आर्ट अनसीन, जबकि तुम दिखाई नहीं पड़ती हो, जैसे दिन में तारा नहीं दिखाई पड़ता है। बट यट आई, लेकिन मैं तुम्हें देख सकता हूँ, सुन सकता हूँ। हियर दाई श्रिल डिलाइट, तुम्हारी तेज आनंद को मैं सुन सकता हूँ। कीन एजार ऑफ एरो, यहाँ कवि कहता है कि तुम्हारी आवाज़ उतनी तेज है जैसे कि तीर की तरह, जैसे तीर होता है। ऑफ दैट सिल्वर स्पेयर, सिल्वर स्पेयर मतलब चांद, मतलब कि जैसे चांद की रोशनी में तुम्हारी आवाज़ कैसी लग रही, तीर की तरह तेज है। हुज इंटेंस लैम्प नैरोज इन द वाइट डॉन क्लियर डियर until we hardly see, we feel that it is there। ठीक है, और क्या है, whose intense मतलब जो ऑफ दैट सिल्वर स्पेयर, जो चांद है जिसकी इंटेंस मीन्स गहरी, जो लैम्प है, जो दीपक की रोशनी है, वो तो तंग हो सकती है लेकिन तुम्हारी आवाज़ में कमी नहीं होगी। इन द वाइट डॉन क्लियर, जब गोधूली बेला होती है तो चांद की रोशनी चली जाती है लेकिन तुम्हारी आवाज़ नहीं जाती है। अनटिल वी हार्डली सी, हम तो बहुत कठिनाई से ही देख पाते हैं चांद को। वी फील दैट इट इज़ देयर, लेकिन मुझे ऐसा महसूस होता है कि तुम भी वहीं पर होती हो और अपना सॉन्ग गाती हो। ऑल द अर्थ इन द ईयर विद आई वॉइस इज लाउड, ऑल द अर्थ, पृथ्वी पर और हर हवा में तुम्हारी आवाज़ लाउड है, पावरफुल सुनाई पड़ती है। एज वेन नाइट इज़ बेयर, जैसे रात जो है बेयर हो गई है, मतलब अकेले हैं। ठीक है, स्काई क्या है, अकेला है नाइट में। एंड फ्रॉम द वन, क्यों अकेला है, क्योंकि वहाँ पे एक लोनली क्लाउड, अकेला क्लाउड घूम रहा है। द मून रेन्स आउट हर बीम्स, जो चांद है, द मून जो चांद है वो क्या कर रहा है, हर बीम्स अपनी किरणों से क्या कर रहा है, अपनी किरणों को की बरसात कर रहा है रात में। वैसे ही तुम अपनी आवाज़ से उस रात में क्या कर रही हो, चमक फैला रही हो। एंड हेवन इज़ ओवरफ्लोड, और तुम्हारी आवाज़ से स्वर्ग भी ओवरफ्लो हो गया है। ठीक है, आगे देखिए, कभी यहाँ पे सभी से तुलना कर रहा है स्काईलार्क पक्षी का, कि वॉट दाउ आर्ट वी नो नॉट वॉट इज़ मोस्ट लाइक दी, तुमको किसने किस कला से बनाया, तुम किस तरह से दिखती हो, या तुम कौन हो, मैं तो नहीं जानता। फ्रॉम रेनबो क्लाउड देयर फ्लो नॉट ड्रॉप सो ब्राइट टू सी, और तुम क्या हो, रेनबो क्लाउड्स। ठीक है, जैसे बादलों में जो जो इंद्रधनुष होता है वो फ्लो करता है, उसकी जो ड्रॉप्स होती हैं बहुत ज़्यादा ब्राइट होती है, मतलब उसमें जो बारिश की बूंदें दिखती हैं बहुत रंग बिरंगी दिखती हैं। तो एज फ्रॉम दाई प्रेजेंस सॉवर्स अ रेन ऑफ मेलोडी, उसी तरह से तुम्हारी उस उपस्थिति क्या करती है, तुम्हारे गाने की उपस्थिति, तुम्हारी आवाज़ एक मेलोडी का, एक राग का जो है बरसात, बारिश की शॉवर करती है। तुम्हारी जो आवाज़ है वो मेलोडी, एक राग धुन की बारिश करती है। लाइक अ पोएट हिडन इन द लाइट ऑफ थॉट सिंगिंग हिम अनबिडन टिल द वर्ड इज रॉट। ठीक है, लाइक अ पोएट हिडन, जैसे कोई कवि अपने अंदर छिपे हुए थॉट्स का प्रकाश फैलाता है, वैसे ही सिंगिंग hymns unbidden till the word is wrought to sympathy with hopes and fears it heeded not। तो वैसे ही तुम सिंगिंग करती हो, हिम्स मीन्स भजन गाती हो, अनबिडन मीन्स बिना बुलाए ही तुम गाने लगती हो गाने, और टिल द वर्ड इज़ रॉट, और तब तक गाती हो, वर्ड मतलब जो पोएट है उसने, जो रॉट मीन्स गढ़ना होता है, वो जैसे जैसे कविता गढ़ता है, लिखता है, वैसे वैसे तुम भी गाती हो। और जैसे कवि क्या करता है, टू सिंपथी विद होप्स एंड फियर्स इट हीडेड नॉट, वो जो कवि है वो सहानुभूति देता है आशा और भय का, इट हीडेड नॉट किसे, और जैसे कि कवि
जो मन आता है वो लिखता है, होप और फियर्स सिंपैथी प्रदान करता है अपने थॉट से, वैसे ही तुम बिना किसी ख्याल के सॉन्ग गाती हो। और तुम्हारा सॉन्ग कैसा लगता है? कवि जो है यहाँ पे इमेजिन कर रहा है कि लाइक अ हाई बॉर्न मेडन in a palace tower, soothing her love-laden soul in secret hour, with music sweet as love which overflows her bower, like a high-born maiden। ठीक है, हाई बॉर्न मेडन मतलब बहुत ही ज़्यादा अमीर घर में एक जो अविवाहित महिला होती है, उस तरह से तुम क्या करती हो, इन अ पैलेस टावर, राजमहल के टावर पे जाती हो, एंड सूदिंग हर लव लेडन, और ऐसा ऐसा सांत्वना प्रदान करने वाला प्रेम गीत गाती हो जैसे वो मेडन गाती है। सोल इस कहाँ से गाती हो? सोल इन सीक्रेट अवर, रहस्यमयी समय निकाल के उस अंतरात्मा से गाती हो जैसे कि वो मेडन गाती है। विद म्यूजिक स्वीट एज लव, तुम्हारा म्यूजिक उतना ही मधुर है जितना कि लव, विच ओवरफ्लोज हर बावर, जो कि बावर मतलब कुंज होता है, यानी जैसे जिस मेडन की गीत से उसका प्राइवेट रूम भर जाता है, वैसे ही तुम्हारे गीत से कुंज भी भर जाता है। और कभी क्या कहता है, लाइक अ ग्लो वार्म गोल्डन इन अ डेल ऑफ ड्यू, scattering unbeholden its aerial hues among the flowers and grass which screen it from the view, like a glow warm golden। तुम तुम कैसे दिखती हो, मतलब कैसे तुम्हारा आवाज़ है, तुम्हारी कैसी आवाज़ है कि जैसे वार्म गोल्डन मतलब जुगनू जैसे चमकता है। कहाँ पे? इन अ डेल ऑफ ड्यू, नम नम वाली घाटियों में, वैसे ही तुम्हारा सॉन्ग भी मधुर मधुर चमकता है। और स्कैटरिंग मतलब जैसे उसकी रोशनी फैल जाती है, अनबिहोल्डन और दिखाई नहीं पड़ती है, जुगनू दिखाई नहीं पड़ता है, वैसे ही तुम्हारा गीत भी फैल जाता है और किसी को दिखाई नहीं पड़ता है। कहाँ फैल जाता है? इट्स एरियल ह्यू, हवा में, रंगों, हवा जैसे रंगों में फैल जाता है। अमंग द फ्लावर्स एंड द ग्रास, और कहाँ फैलता है? फूलों में और घास के मैदानों में फैल जाता है। उसी तरह से तुम्हारा गीत भी फैल जाता है। विच स्क्रीन इट फ्रॉम द व्यू, स्क्रीन मतलब जांच करना, पर्दा दिखना, और कोई भी व्यक्ति इस दृश्य को देख सकता है। जब रोशनी फैलती है वैसे ही हम लोग महसूस कर सकते हैं तुम्हारे गीत को। लाइक अ रोज एम्बावर्ड इन इट्स ओन ग्रीन लीव्स, और स्काईलार्क तुम कैसे हो, तुम पक्षी कैसे हो, जैसे कि गुलाब घिरा रहता है हरी पत्तियों से, बाई वार्म विंड्स डी फ्लावर, जब गर्म हवाएं चलती हैं तो डी फ्लावर मतलब उसके कौमार को भंग करना, उसे उसे फूल की खुशबू को भ्रष्ट कर देती, फूल की खुशबू को फैला देती है। टिल द सेंट इट गिव्स, तब ये सेंट यानी कि उसकी खुशबू कहाँ तक जाती है? मेक फीट विद टू मच स्वीट दीज हैवी विंग्ड थीव्स। ठीक है, वो जब हवा गर्म हवा रोज गुलाब की पंखुड़ियों को फैला देती है, उसी खुशबू को फैला देती है, वो भी धूमिल हो जाएगी विद टू मच स्वीट, चाहे जितना ही स्वीट मधुर उसका सेंट हो। बट तुम अपने हैवी पंखों के साथ में चुरा लेकर आ जाती हो क्या? उन खुशबू को, और फैला देती हो। तुम्हारा गीत ऐसा गीत है। साउंड ऑफ वर्नल शॉवर्स ऑन द ट्विंकलिंग ग्रास, rain awoken flowers, all that ever was, joyous and clear and fresh thy music doth surpass। और जो बसंत, वर्नल में बसंत ऋतु में बारिश होती है, उस समय जो साउंड यानी उस समय जो आवाज़ झिलमिलाती है, ऑन द ट्विंकलिंग ग्रास, किसमें? चमकती हुई घास जब होती है, एंड रेन एवोकेन फ्लावर्स, तब वो बारिश जगा देती है, फूलों को खिला देती है। ऑल दैट एवर वॉज, तब वहाँ पे क्या होता है? जॉयस, आनंद होता है, हर चीज़ क्लियर होती है, फ्रेश होती है। उस समय दाई म्यूज़िक, तब तुम्हारी पक्षी स्काईलार्क, तब तुम्हारी आवाज़ क्या करती है? उन चीज़ों को भी पार कर देती है, इन चीज़ों से भी बढ़कर है, इन चीज़ों से भी बढ़कर खुशी देती है मनुष्य को। टीच अस स्पिरिट
or bird, what sweet thoughts are thine? I have never heard praise of love or wine, that panted forth the flood of rapture so divine. कवि यहाँ कहता है कि हमें सिखाओ स्काईलार्क पक्षी, चाहे तुम स्पिरिट हो, आत्मा हो, या बर्ड में चिड़िया हो, बट तुम हमें सिखाओ व्हाट स्वीट थॉट्स आर दाइन, ये मधुर विचार तुम्हारे कौन से हैं? आई हैव नेवर हर्ड, मैंने तो सुना ही नहीं है। ठीक है, प्रेज ऑफ लव और वाइन, तुम्हारी जो आवाज़ है ये प्रेम की प्रशंसा करती है या वाइन शराब के नशे की प्रशंसा करती है? मुझे तो नहीं पता, लेकिन दैट पेंटेड फोर्थ अ फ्लड ऑफ रैप्चर सो डिवाइन, मतलब लेकिन अगर कोई भी व्यक्ति पेंटेड में सांस लेना, दम घुटना, यानी कि ओवरफ्लो हो जाता है, जब तुम्हारी आवाज़ का फ्लड आता है उत्साह भरा, तो उस समय क्या होता है? सो डिवाइन तुम्हारी आवाज़ दिखती है या लगती है। एंड कोरस हिमेनियल और ट्रिम्फल chaunt, matched with thine would be all, but an empty want, a thing wherein we feel there is some hidden want. ठीक है, कोरस, कोरस मतलब गाने वालों का जो ग्रुप होता है, विवाह, हिमेरियल मतलब विवाह में वो लोग गाना गाते हैं, और ट्रिम्फियल चैंट विजय संबंधी, या तो ऐसा लगता है तुम्हारे सॉन्ग को सुन के कि तुम विजय संबंधी सिंगर की तरह गाती हो, मैच्ड विद दाइन, और वो गाना बिल्कुल तुम्हारे सॉन्ग की तरह लगता है, चाहे वो विवाह में कोई गाना गाया जा रहा हो या विजय संबंधी, कोई विजय ही हो गया उससे संबंधी हेरोइक सॉन्ग हो, तुम्हारी तरह लगता है। वुड बी ऑल, वो तुम्हारी तरह सब हैं, बट बी एम्प्टी वॉन्ट, लेकिन एक वहाँ पर मीनिंगलेस कुछ खाली सा है, और क्या है? अ थिंग वेयर इन वी फील देयर इज सम हिडन वांट, हाँ एक कुछ कुछ तो मुझे ऐसा महसूस होता है, कुछ बच गया है, हिडन वांट, जो अभी भी सब में चाहिए। क्या चाहिए? ओरिजिन ऑफ योर हैप्पी एंड मेलोडियस सॉन्ग, मतलब क्या, कहाँ से तुम्हारा इतना मधुर और मधुर सॉन्ग और हैप्पी सॉन्ग तुम्हारा आया है, ये चीज़ मुझे हिडन लगता है। कभी आगे कहता है कि व्हाट ऑब्जेक्ट्स आर द फाउंटेन्स ऑफ द हैप्पी स्ट्रेन, व्हाट फील्ड्स और वेव्स और माउंटेन्स, व्हाट शेप्स ऑफ स्काई और प्लेन, व्हाट लव ऑफ दाइन ओन काइंड, व्हाट इग्नोरेंस ऑफ पेन। कभी कहता है कि तुम जहाँ से आती हो वहाँ पे किस तरह के फव्वारों का ऑब्जेक्ट है, ऑफ द हैप्पी स्ट्रेन, या वहाँ पे कैसा खुशी भरा दबाव है कि तुम खुशी के गीत गाती हो, व्हाट फील्ड्स, तुम किस मैदान से आई हो, और वेव्स, किन लहरों से होके आई हो, और माउंटेन्स, किन पहाड़ों से होकर आई हो, व्हाट शेप्स ऑफ स्काई, जहाँ तुम रहती हो वहाँ आसमान का क्या आकार है, या प्लेन मीन्स मैदानों का क्या आकार है, व्हाट लव ऑफ दाइन ओन काइंड, और तुम्हारे प्रेम का कैसा प्रारूप है, व्हाट इग्नोरेंस ऑफ पेन। ठीक है, और अगर तुम्हें कुछ दुख भी है तो वो अज्ञानता का दुख है, कहने का मतलब है तुम दुख से इग्नोर हो, यानी तुम दुख को नहीं जानती हो। With thy clear keen joy, languor cannot be, shadow of annoyance never came near thee, thou lovest but never knew, love satiety, मतलब विद दाई क्लियर कीन, तुम्हारी आवाज़ बिल्कुल क्लीन है, क्लियर है, जॉय मीन्स आनंद से भरी है, एंड लैंग्वेज कभी कभी लगता है दर्द भी है, कैन नॉट बी मतलब फिर भी तुम सो नहीं करती हुई तुम्हें पेन है, सैडो ऑफ एनवायंस, ठीक है, तुम्हारे पास जो छाया है पेन की, चिड़ की, वो भी चलती है, नेवर केम नियर दी, लेकिन मुझे लगता है वो कभी भी, मतलब वो कंफ्यूज है, कभी तो कभी कह रहा है नहीं नहीं, छाया कभी नहीं तुम्हारे पास आती है, दाउ लवेस्ट बट नेवर न्यू लव सैड, तुम सभी चीज़ों को प्रेम करती हो, दुख हो सुख को, बट नेवर न्यू लव सैडिटी, लेकिन तुम्हारे पास प्रेम की बहुतायत है, मतलब प्रेम के दुख की बहुतायत है, उसे ऐसा लग रहा है कवि को। Waking or asleep, thou of death must deem things more true and deep than we mortal dream, or how could thy notes flow in such a crystal stream। तो कवि कह रहा है कि मैं सो रहा हूँ, या हम मनुष्य सो रहे हैं या जग रहे हैं, दाउ ऑफ डेथ मस्ट डीम,
लेकिन हम जो मनुष्य लोग हैं वो मृत्यु के बारे में सोचते हैं, विचारते हैं, ठीक है। थिंग्स मोर ट्रू, जो कि सच है। डीप मीन्स गहरा है, कि हम क्या हैं, मॉर्टल हैं, हम मनुष्य हैं, नश्वर हैं। ड्रीम मतलब कि हमें लगता है कि हम लोग मर जाएंगे। और हाउ कुड दाई नोट्स, लेकिन तुम कैसे इतना खुश रहती हो। नोट्स फ्लो इन सच अ क्रिस्टल स्ट्रीम, तुम्हारे नोट्स कितने मधुर हैं, रूप में बहते हैं। क्रिस्टल स्ट्रीम यानी जो धारा है मधुरता की, उसमें क्रिस्टल की तरह तुम्हारी आवाज़ हीरे की तरह चमकती है। यानी तुम मृत्यु से भी परे हो। तुम्हें यह याद नहीं रहता है कि मृत्यु ही अंत है। यानी तुम कभी भी दुखी नहीं होती हो, अपने जीवन को आनंद से जीती हो। We look before and after and pine for what is not. Our sincerest delight with some pain is fraught. Our sweetest songs are those that tell of saddest thought. We look before and after. सबसे पहले हम लोग जो मनुष्य हैं वो अपने बिफोर में, इस पास्ट के बारे में हमेशा सोचते रहते हैं, या फ्यूचर के बारे में सोचते हैं, और सोचते सोचते दुखी होते रहते हैं। एंड पाइन फॉर व्हाट इज़ नॉट, और दुखी होते हैं, पाइन मीन्स दुखी होता पास नहीं है, ठीक है। सॉरी, वी लुक बिफोर एंड आफ्टर, हम जो मनुष्य हैं अपने अतीत के बारे में सोचते हैं, आफ्टर में फ्यूचर के बारे में सोचते हैं, एंड पाइन में दुखी होते हैं। पाइन में वैसे देवदार का पेड़ होता है, बट यहाँ बताया हम दुखी होते हैं कि व्हाट इज़ नॉट, कि हमारे पास जो चीज़ नहीं है उसके बारे में सोच के दुखी होते हैं। एंड आवर सिंसियरेस्ट लॉब्स्टर, लेकिन लेकिन तुम्हारे पीछे क्या है, एक सिंसियरेस्ट लॉफ्टर, एक हंसी है। विथ सम पेन इज़ फ्रॉड, जबकि तुम्हारे पास भी दुख होगा जो भरा हुआ होगा। आवर स्वीटेस्ट सॉन्ग्स आर दोज दैट टेल ऑफ सैडेस्ट थॉट, लेकिन मनुष्य का जो स्वीटेस्ट सॉन्ग है वो उन लोगों के लिए है, या किसके बारे में बताता है, सैडेस्ट थॉट, दुखी भरे विचारों को बताता है। येट इफ़ वी कुड स्कॉन, मतलब ह्यूमन बींग्स, मनुष्य कहता है कि हम लोग तो मनुष्य हैं, घृणा भी करते हैं, हेट स्कॉन हेट करते हैं, प्राइड में घमंड भी करते हैं, डरते भी हैं। इफ़ वी आर थिंग्स बॉर्न, हम इन चीज़ों के लिए ही हमें लगता है हम लोग बने हैं। नॉट टू सेड अ टीयर, ठीक है। और हम लोग एक आंसू भी नहीं बहाते हैं दूसरों के लिए। आई नो नॉट हाउ दाई जॉय वी एवर शुड कम न्यू, और मैं जानता हूँ कि तुम्हारे पास तो आनंद ही है, तुम इन चीज़ों से परे हो, और तुम कभी भी इनके पास में नहीं भटकती हो, तुम हमेशा सुख के गीत गाती हो। बेटर देन ऑल द मेजर्स of delightful sounds, better than all treasure that in books are found, thy skill to poet were thou's corner of the ground, better than all the measure, तुम्हारा सॉन्ग्स सारे मापों से ऊपर है। मतलब तुम्हारा जो सॉन्ग है हमेशा आनंद का सॉन्ग है, ऑफ डिलाइटफुल साउंड है, बेटर देन ऑल द ट्रेजर, चाहे किसी के पास कोई भी खजाना हो, लेकिन तुम्हारा जो सुख का आनंद है, जो आनंद भरी आवाज़ है, वो सारे खजानों से ऊपर है। दैट इन बुक्स आर फाउंड, और ये खजाना तुम्हें किताबों में मिल सकता है। दाई स्किल टू पोएट वर्क, और तुम्हारी जो स्किल है तो पोइट की तरह ही है। द कॉर्नर ऑफ द ग्राउंड, और तुमसे मतलब कभी भी क्या करेंगे, घृणा करने लगेंगे, तुम इतना अच्छा इतना मधुर गाती हो। पोइट ऑल्सो, एंड टीच मी हाफ द ग्लैडनेस that thy brain must know, such harmonious madness from my lips would flow, that words should listen then as I am listening now, teach me half the gladness। तो कभी यहाँ कह रहा है कि मुझे तुम जितनी खुश रहती हो, ग्लैडनेस मीन्स आनंद रहती हो, कम से कम उसका आधा ही सिखा दो, खुशी सुख को खुश रहना। दैट दाई ब्रेन मस्ट नो, जिसके बारे में तुम्हारा ही मस्तिष्क जानता है कि कैसे हैप्पीनेस के साथ रहा जाता है। एंड सच हारमोनियस मैडनेस, और जो तुम इस तरह से सामंजस्यपूर्ण मैडनेस रखती हो अपने अंदर, फ्रॉम माई लिप्स, मेरे भी ओठों पर वैसी ही मुस्कान आ जाए, वुड फ्लो बहे, द वर्ड शुड लिसन देन, तब मैं भी तुम्हारी तरह मधुर और आनंद भरा गीत बोलूँगा, और संसार मुझे सुनेगा, एज आई एम लिसनिंग नाउ, जैसे कि मैं तुम्हारे सॉन्ग को सुन रहा हूँ, तुम्हारे मधुर आवाज़ को सुन रहा हूँ। आई थिंक कि आपको मेरी ये पोएम समझ में आई होगी। इफ़ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, शेयर एंड कमेंट माय वीडियो, प्लीज़ सपोर्ट मी
and I request you, please support me. If you will subscribe my channel, then I will motivate, and then I will make this type of video for the future. Thank you.